काश मेरे पास पैर होता और भगवान क्यों किया इस तरह, क्यों इस तरह मेरे साथ हुआ? ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन काश मैं भी इसकी तरह हीरो जैसे होता और भी अच्छा होता, इसके जैसा हेयर स्टाइल रहेगा और भी अच्छा होता, इसके जैसा पेरेंट्स रहेगा और भी अच्छा होता। काश इसकी तरह मेरे पास में अच्छा कपड़ा हो तो मैं भी इसी तरह पहन करूँगा। काश मेरे पास भी एक आईफोन होगा तो मुझे और भी अच्छा होता। काश मेरे पास उसकी तरह सफल रहेगा तो मैं भी उससे सफल करूँ। काश उसके जैसा पैर मेरे पास होगा तो मैं भी उसे वीडियो देखूँगा। लेकिन मेरे पास कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। मैं क्यों किया भगवान ने ऐसा? क्यों किया? क्यों मुझे कुछ भी नहीं किया? कुछ भी नहीं है भगवान, क्यों क्यों क्यों? देखो देखो रंग है काला हीरो बनेगा। चल नहीं पागल पानी बनेगा। हीरो बनेगा हीरो। डिप्रेस कर रहा है उसका, जिसका भी सब कॉन्टेंट है वो पूरा अरे हीरो नहीं है तू है जीरो। जीरो है तू। जीरो। मुझे ऐसा क्यों किया? मेरा क्या कसूर था? अगर मैं तेरे साथ होता तो आज मेरी भी रुकना भी न करता, 6 months बॉडी बनाता, प्यार से लेकिन कुछ भी दिया नहीं, कुछ भी दिया नहीं। अभी वो 10% डॉक्टर के पास जाएगा। नहीं, मैं आप ही का डॉक्टर के पास जाऊंगा, डॉक्टर के पास जाऊंगा। मैं भी मेरा स्किन चेंज करूंगा, हेयर स्टाइल चेंज करूंगा, कपड़ा चेंज करूंगा और धीरे धीरे सकते हैं। अरे डॉक्टर, ये मेरा स्किन चेंज करना चाहता हूँ, मैं सर्जरी करना चाहता हूँ, डॉक्टर ये करना चाहता हूँ। अच्छा, आपका नाम क्या है? मेरा नाम अनुमान। आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि मेरा दोस्त लोग हमारे उन्होंने चिढ़ाते हैं, उन्होंने चिढ़ाते हैं मैं काला हूँ, मेरा स्किन काला है, मेरा स्किन सेट नहीं है, सेट नहीं है, हेयर स्टाइल नहीं है, मुझे कोई लाइक नहीं करता। अच्छा हो जाएगा, लाइक नहीं करता, हो जाएगा, 5 लाख खर्चा। हाँ हाँ हाँ, मुझे मिलेगा 5 लाख। हाँ मुझे इससे वो 10% और भी डिप्रेस कर। क्या हुआ भाई? क्या हुआ भाई? क्या हुआ आपको? क्या हुआ? प्रॉब्लम क्या है आपका? अच्छा नहीं है, मेरा कपड़ा अच्छा नहीं है, मेरा हेयर स्टाइल नहीं है, मुझे कोई लाइक नहीं ଯିବା ଯିବା ସରିଲେ ଯିବା। करता।
नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद खान है। आप क्या पढ़ाई किए? मैंने PhD किया। आप क्या काम कर रहे हैं? मैं रेडियो जब में काम कर रहा हूँ, मैं सिंगर हूँ। ठीक है, आप जिससे आप डिफरेंशिएट कर रहे हैं वो हीरो से आप कंपेयर कर रहे हैं, क्या उसके पास PhD है? क्या वो आपके जैसा वीडियो जब कर पा रहा है? ना, जो भी हीरो है वो सिर्फ ऑन स्क्रीन है, मतलब पूरी सोसाइटी के ऊपर जो डांस कर रहा है वो सिर्फ फोन इमोशन, बाहर में कोई हीरो नहीं होता है। वो हीरो अगर बाहर आएगा वो पूरा हीरो है, ठीक है? हाँ, सही में? सही में आपके पास जितना टैलेंट है वो टैलेंट उसके पास कुछ भी नहीं है। ये जो कलर, ये हेयर, ये पूरा सिर्फ दिखावा के लिए है और उनके पास कुछ भी। अगर आप कुछ भी स्किन के लिए कुछ भी करेंगे उसके बाद आपको बहुत सारे डिसीजेस अफेक्ट होंगे, पता है? अब अगर डॉक्टर के पास जाके कुछ भी करवाएंगे तो आपका स्किन चेंज हो जाएगा, हेयर चेंज हो जाएगा, लेकिन जो इनर जो बीपी है आपका वो चेंज हो पाएगा ना। तो क्यों चेंज करने चाहते हैं? जो भगवान दिया है वो ही ठीक है, और भी अगर सोचेंगे उससे भी अच्छा करने के लिए तो उसका नतीजा क्या होता पता है? क्या होता है? और आपका लाइफ पूरा बर्बाद हो जाएगा, ठीक है? हाँ, आजकल के लोग सिर्फ आउटर ब्यूटी के लिए सोच रहे हैं, लेकिन इनर ब्यूटी के लिए सोच भी नहीं रहे, बिकॉज दे आर लूजिंग अप सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड सेल्फ एस्टीम। कोई सेल्फ कॉन्फिडेंस लूज होते जा रहा है, इसलिए हम लोग का काम है कि सबका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाना है। ये हमारा स्काउट एंड गाइड का काम है। ये जिसमें एक्चुअल दैट क्वालिटी ऑफ फ्री जिसको करना है, जिसका सेल्फ कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाना है। दैट इज नोन एज फ्री फॉर ओनली फॉर देम दोज हु आर लूजिंग देयर सेल्फ कॉन्फिडेंस, नॉट एट ऑल। मतलब एक गलत कहने वाला कि जो फ्री नहीं मात्रा आप सबका फ्री मतलब सबका भी पूरा ओपन करना है, दिस इज नॉट एट ऑल फ्री। प्लीज अगर आपके कहने में वो बैठ गया तो प्लीज सिट एंड वीडियो को बंद करा दीजिए, वो जिसे कहने की बात करते हैं, ठीक है? दिस इज नॉट एट ऑल फ्री, एक्चुअल रीडिंग इज दिस। प्लीज डोंट ट्राई मतलब दूसरे के जैसे रहने के लिए बिल्कुल कोशिश मत करो। जो आपके अंदर इनर टैलेंट है उसको बाहर निकालने के लिए कोशिश करो और उसको अच्छी तरह से काम करने के लिए कोशिश करो। थैंक यू। स्काउट